अस्सलाम वालेकुम। साजिदा मुजीब का सलाम। आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है कफ रेमेडी ग्रीन टी। आइए देखते हैं किस तरह से बनाई है। व्यूअर्स, मैंने यहाँ पर लिया है ये 2 कप पानी। अब इसको पानी को बॉईल करूँगी। व्यूअर्स, ये पानी थोड़ा सा बॉईल हो जाए। मैंने यहाँ पर लिए हैं ये लेमन टी, ये ग्रीन टी मैंने ली हुई है। 2 ये साशे मैंने लिए हैं। ये जो धागे हैं ये मैंने निकाल दिए हैं। ये 2 साशे ले लेंगे। पानी को बॉईल आ रहा है। 2 साशे ग्रीन टी के लेमन का टेस्ट मैंने लिया है, डाल देंगे। ये 1 अदद हरी इलायची ये भी डाल देंगे इसके अंदर। अब इसको बहुत ही अच्छा सा बॉईल आ रहा है। मैंने अभी इसमें कोई भी मिठास जो है वो इसमें नहीं डाली। अगर ये आप पिएंगे, अपने बच्चों को पिलाएंगे, तो ये जो खांसी ज़ुकाम हो रहा है आजकल जो मौसम है सर्दियों का, तो इससे हमारे बच्चों को, हमें ये बचाव हो जाएगा। आप इसको बनाइए। ये देखिए मैं इसको अच्छे से पका रही हूँ। थोड़ा सा इसको चला लेते हैं। व्यूअर्स, मैंने यहाँ पे शहद ले लिया है। 1 टीस्पून ये शहद ले लेंगे। अब ये शहद इस चाय के अंदर डाल देंगे और इसको करेंगे मिक्स। व्यूअर्स, ये देखिए इसको अच्छा सा उबाल आ चुका है। चूल्हा बंद करूँगी। मैंने ये कप ले लिया है। अब इसको निकाल देंगे, छान लेते हैं। छलनी को निकाल देंगे। अब ये कप में निकाल देंगे। कप में निकाल दी। अब ये थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर ये थोड़ी सी डाल देंगे। व्यूअर्स, ये कफ रेमेडी चाय बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साजिदा मुजीब को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।